जाओ विकी, चुराया हुआ सारा सामान वापस कर दो विकी। आज पंगा मत लो एनिमा फूल, आज नहीं। अरे नहीं। आओ। जॉनी बोल रहा हूँ, क्या मदद कर सकता हूँ? हाय जॉनी, मैं फंस गया हूँ। रोज यहाँ से निकलने और विकी को पकड़ने में तुम्हारी मदद चाहिए। ये बात है, घबराओ मत ट्रैको, मैं कुछ करता हूँ। हाय जॉनी, क्या हुआ? ट्रैकोडाइल रेगिस्तान में फंस गया है, वहाँ जाकर अपनी ड्रिल से उसकी मदद करो। बिल्कुल दोस्त। अच्छा तो तुम यहाँ हो? हाँ, मैं विकी का पीछा कर रहा था और मैं यहाँ पर फंस गया। मेरी मदद करोगे ना? समझ गया मेरे भाई। आहा! ओह! योहो! हाहा! देखा, तुम आजाद हो गए ना? शुक्रिया, लेकिन अभी उस मक्कार विकी को भी रोकना है। चलो शुरू करते हैं। ये बेकार छिपकली वापस आ गई और साथ में एनिमल लूजर भी है। तुम बच के नहीं निकल पाओगे विकी। ऐसा लगता है क्या तुम्हें? ध्यान से। अरे नहीं, ट्राइकोडाइल, मेरी मदद करो प्लीज। हाँ। ये कैसे हो सकता है कि अब तुम भी फंस गए? भूल गए तुम्हारे साथ भी ऐसा ही हुआ था। लेकिन पुरानी बातें करने का क्या ही मतलब है? सही कहा। चलो इस विकी से हमेशा के लिए छुटकारा पाते हैं। शायद विकी अपने शैतानी दिमाग से फिर से कोई मशीन बना रही है। फिर तो इससे पहले कि वो ये मशीन बना ले, जॉनी को कॉल किया जाए। हाय ट्रैकोडाइल, क्या सब ठीक है? हाय जॉनी, विकी कुछ तो बड़ी गड़बड़ की प्लानिंग कर रही है, उसे रोकने में मदद करो। हाँ बिल्कुल, एक्टिवेटिंग पावर अप। आहा, अब मैं पहले से तेज हो गया हूँ। अब मुझसे भिड़ो। क्या तुम कभी आराम नहीं करते एनिमा फूल? आहा! आहा! ये लो फिर। तुम भी लो। अलविदा। ठीक है, मैंने हार मान ली। वो टुकड़े वापस करो जो तुमने चुराए थे। हाँ ले लो। आहा, और अगर मैं ना करूं? ये क्या है? खुद को बचाओ।
हैं? कोई बात नहीं, इस रोबोट को मैं देखता हूँ। ये पकड़ो। मैं नहीं, जाकर उन्हें पकड़ो। हमारी मदद के लिए शुक्रिया बिल्डोजर, तुम्हारे बिना हम ये नहीं कर पाते। तुम्हें तो पता है ना बॉब, ऐसा कुछ नहीं है जिसे बुल नहीं कर सकता पुल। हाँ हमें पता है ना डेमोलिजर्ड? डेमोलिजर्ड? ये क्या? बॉब नहीं, मदद के लिए जॉनी को कॉल करना होगा। बिल्डोजर, क्या तुमने बॉब की मदद की? यहाँ एक इमरजेंसी है जॉनी, मुझे नहीं पता कैसे लेकिन हमारे दोस्त बर्फ में जम गए हैं। इन्वेस्टिगेट करने में हमारी मदद करो। अच्छा, चिंता मत करो बिल, मैं मदद भेजता हूँ। हाय जॉनी। बैटफ्लाई, बिल्डोजर को कंस्ट्रक्शन साइट पर मदद की जरूरत है। समझ गई जॉनी, मैं इसे देखती हूँ। ओह वाह, लगता है हालात बहुत बर्फीले हैं। बैटफ्लाई, बेहद खुशी हुई तुम्हें यहाँ देखकर। पहले दोस्तों को आजाद कराओ और फिर इसके पीछे कौन है उसे पकड़ते हैं। हाय बॉब, अब कैसे हो दोस्त? बहुत ठंड लग रही है। अब तुम भी आजाद हो डेमोलिजर्ड। हाँ। फिक्र मत करो दोस्तों, तुम अभी गर्म हो जाओगे। चलो अब पता लगाते हैं। मैं आसमान में देखती हूँ, शायद वहाँ कुछ मिल जाए। ये तो एक फ्रीजिंग मशीन है और ये विकी के ठिकाने के काफी करीब है। विकी का ठिकाना? मेरे हिसाब से यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। देखो तो जरा यहाँ कौन है, इसे बाहर तो निकालो बिली बॉय। एनिमल लूजर्स, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? थैंक यू बोलने के पैसे नहीं लगते, पता है ना। ठीक है, चलो अब मेरी मशीन बंद करने में मदद करो। तुम्हारी मशीन? हाँ, मैंने इसे आइसक्रीम्स बनाने के लिए तैयार किया था, लेकिन ये किसी काम की नहीं। इसे बंद करने के लिए ये बटन दबाना होता है। जल्दी करो। शुक्र है इसने अभी तक हमें नहीं देखा। अपने बूमरैंग से इस पर निशाना लगा पाओगे बैटफ्लाई? हम उससे काफी दूर हैं। हाँ बिल, इसे मैं देखती हूँ। काफी करीब था। बैटफ्लाई, हाँ कम ऑन, मुझे थोड़ा जल्दी करना होगा। या दूर हटो बैटफ्लाई, दूर हटो। अब बहुत बुरा हुआ, इससे पहले कि मैं दोबारा फंसूं मुझे कुछ करना होगा। हाय बैटफ्लाई, क्या मदद कर सकता हूँ? जॉनी, इन सब के पीछे एक फ्रीजिंग मशीन है। मैं इसे रोकने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। ठीक है, एक्टिवेटिंग पावर अप।
चलो चले। मेरे दोस्तों से दूर रहो कबाड़ी मशीन। इसे पकड़ो। हाँ, ये हुई न बात। वाह, यकीन नहीं होता तुमने कर दिखाया। हाँ, लेकिन एक नई परेशानी खड़ी हो गई है। ठीक है, मैं मदद करती हूँ, लेकिन इससे ज्यादा की उम्मीद मत करना। थैंक्स लड़कियों, तुमने मुझे बचा लिया। एक्चुअली ये विक्की का काम है। ठीक है, अब मेरे ठिकाने से बाहर निकलो बेवकूफ एनिमल्स। ओह, बुलडोजर, परेशानी क्या है आखिर तुम्हें? मेरी आइसक्रीम वापस करो। मेरे स्वीट सैंडविच, क्या कर रहे हो आखिर तुम? हेलो दोस्तों। अरे क्या सब ठीक है? तुम दोनों बच नहीं पाओगे, देख लेना। जॉनी बोल रहा हूँ, क्या मदद कर सकता हूँ? तुम्हारी टीम आप से बाहर हो गई है। बिल्डोजर पूरे शहर में तोड़फोड़ कर रहा है और राइनो ट्रक्स ने मेरी आइसक्रीम चुरा ली। बिल और राइनो, वो दोनों तो मक्खी को भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते। अच्छा, ये बेचारे उस पूगी को बोलो जिस पर बिल्डोजर ने हमला किया है। यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। घबराओ मत केटी, मदद बस पहुँच रही है। हाय जॉनी। बैट फ्लाई, राइनो ट्रक्स और बिल्डोजर शहर में तबाही मचा रहे हैं। अजीब बात है ये। तुम पता लगाओ कि ये क्या हो रहा है। फिकर नॉट जॉनी, मैं देखी हूँ इसे। मेरी आइसक्रीम वापस करो। कैसी आइसक्रीम? तुम क्या बोल रही हो? हमें उन्हें ढूंढना होगा केटी। अरे नहीं, ये तो बहुत बुरा हुआ है। इतनी जल्दी नहीं। रुको बैटफ्लाई, हमने कुछ नहीं किया है। तुम्हें पता है ना, मैं केटी के साथ ऐसा कभी नहीं करूँगा। अगर तुमने नहीं किया तो फिर किसने किया? तुम्हारे बहरूपिये। हाँ, तो तुमने कुछ कहा? हमें पता लगाना होगा कि वो कहाँ जा रहे हैं। काश हमारे पास कोई होता जो उनकी तरह दिखता, तो उनकी बिना जानकारी के उनका पीछा कर पाता। ये तो कमाल हो जाता। तुम कह रही हो कि हम? कम ऑन दोस्तों, इसकी गहराई तक तो जाना जरूरी है ना। राइनो, ये देखो जरा। ये मशीन तो बहरूपिया बना रही है। हमें उन्हें रोकना होगा। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम कोई हीरो हो क्या एनिमल फूल? ये अशांति अब खत्म होने वाली है विकी। और वो तुम कैसे करोगे भला? उसको मैं देखती हूँ दोस्तों, तुम मशीन को संभालो। ठीक है, मैं और मदद मंगाता हूँ। हाय बिल्डोजर। जॉनी, विकी की क्लोनिंग मशीन बर्बाद करने के लिए मुझे थोड़ी हेल्प चाहिए। बिल्कुल दोस्त, एक्टिवेटिंग पावर अप। ये बहरूपिये तो मजबूत हो रहे हैं, जल्दी करो दोस्तों। नहीं। अरे नहीं, बहरूपियों ने उन्हें पकड़ लिया। घबराओ नहीं दोस्तों, मैं हूँ ना। शाबाश बैटफ्लाई,
कमाल बिल, मैं उन्हें रोकता हूँ, तब तक तुम मशीन को रोको। बिल्कुल दोस्त। इतने सीरियस क्यों हो? क्या तुम्हें लगा मैं सरेंडर कर दूंगी? सरेंडर? हाँ? मैं तो तुम्हें धूल चटाने की प्लानिंग कर रहा हूँ। ये तुमने क्या किया बेवकूफ बुल? हमने कर दिखाया, बहरूप ये चले गए। तुम बहुत पछताओगे। ओहो, ऐसा क्या? मुझे तो नहीं लगता। खेल खत्म विकी। अभी खेल खत्म नहीं हुआ है एनिमल फूल्स। ये शुरू हो गया है। मदद, कोई मदद करो। ये शहर मेरा है। मैं हूँ जॉनी, क्या मदद कर सकता हूँ? जॉनी, मेरी मदद करो, विकी टी-रेक्स ट्रक लेके आई है। अरे नहीं, ये तो बुरा हुआ। घबराओ नहीं बॉब, मैं कुछ करता हूँ। दोस्तों, रेड अलर्ट! विकी किसी डायनासोर के साथ शहर पर हमला कर रही है। तुम्हें वहाँ जल्द से जल्द पहुँचना होगा। ठीक है जॉनी। ऑल राइट। बाप रे, कितनी गंदगी। हमें बॉब को ढूंढना होगा। देखो वो क्या है। जल्दी चलो, हमें उसकी मदद करनी होगी। तुम्हें क्या लगता है तुम क्या कर रहे हो एनिमल लूजर्स? ये, अब तुम सेफ हो। कम ऑन, उन्हें पकड़ो। अब सब ठीक है बॉब। तुम्हारा शुक्रिया टाइगर्स, लेकिन टी-रेक्स अभी भी बाहर ही घूम रहा है। घबराओ मत, तुम छुपे रहो, हम देखते हैं। वहीं रुक जाओ विकी। कभी नहीं। कितना आसान था। मदद करो। अरे नहीं, वो हमें कैटी को थोड़ी ले मदद जाएगी। चाहिए। हाय टाइगर्स। हाय जॉनी, विकी और टी-रेक्स को रोकने में मेरी मदद करो मेरे दोस्त। बिल्कुल दोस्त, एक्टिवेटिंग पावर अप। अब इस दुष्ट को रोकने का समय आ गया है। मैं तुम्हें सारी आइसक्रीम दे दूंगी विकी, लेकिन प्लीज उसे रोको। लेकिन उसमें मजा थोड़ी आएगा। या।
तुम्हारा घटिया प्लान अब खत्म हुआ विकी। तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम्हें मैं हरा पाओगे नन्हे बिल्ले? बिल्कुल, क्योंकि वो अकेला नहीं है। कम ऑन टाइगर्स, दिखा दो हम उसके साथ क्या कर सकते हैं। अभी बताती हूँ तुम्हें छोटी छिपकली। अच्छा विचार है दोस्त। इसके बारे में सोचना ही मत विकी। अभी तो पूरे शहर की सफाई बाकी है। Animal losers! आज तो मेरे सर पे बहुत काम है। सही कहा बॉस। ओ, क्या चल रहा है? कितना फनी है ये। मैं बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ। फंस गया हूँ। कर क्या रहे हो तुम? कम ऑन, तुम उस बैंगनी यूनिकॉर्न से बेहतर कर सकते हो। हाय राइनोट्रक्स। जॉनी, मेरी मदद करो। हम कंस्ट्रक्शन साइट पर कीचड़ में फंस गए हैं। हमारी मदद करो, हमें मदद चाहिए जल्दी। अरे नहीं, बहुत बुरा हुआ। मैं तुम लोगों के लिए मदद भेजता हूँ। ओह, शुक्रिया। हाय जॉनी, आज क्या मिशन है? तुम्हें राइनो और बॉब की कंस्ट्रक्शन साइट पर मदद करनी होगी, लेकिन विकी भी उधर है, तो ख्याल रखना। ठीक है, मैं उसे संभालता हूँ। कोई मेरी मदद करो। विकी, वहीं के वहीं रुक जाओ। अरे सुनो, हमारी मदद करो बिल्डोजर। हाँ? ओह, बॉब, क्या तुम तैयार हो? हाँ, मैं उसको संभाल लूंगा। लगता है मेरे हाथ बड़ी मछली आई है। आखिरकार मैं उस गंदे से कीचड़ से वापस आ ही गया। शुक्रिया बिल्डोजर। तुम्हारी बारी। Come on! जल्दी बाहर आ जाओ। शुक्रिया दोस्त। तुम्हारा स्वागत है, लेकिन अब बारी है विकी की। मेरा मजाक बनाना बंद करो। मेरा मजाक बनाना बंद करो। हेलो विकी, हिलना मत। मैं तो हिलूंगी। ओह कम ऑन, इस बार मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। शुक्रिया। मुझे अकेला छोड़ दो मशीनी बैल। तुम्हारी ये सब चीजें मुझे नहीं रोक पाएंगी विकी।
ठीक है, तो तुम्हें और मजे देते हैं। अरे नहीं। मैं दुनिया में सबसे बेस्ट हूँ। बाद में मिलते हैं मशीनी बैल। हाय बिल्डोजर, सब बढ़िया? विकी को पकड़ना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। घबराओ मत, एक्टिवेटिंग पावर अप। परफेक्ट, चलो चले। ये आ जाओ। आहा। ओए। विकी, वहीं रुक जाओ। ये नहीं होने वाला। विकी, मेरी बात सुनो, तुम्हें रुकना होगा, मेरी बात मानो। कभी नहीं। नहीं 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 नहीं। अब मान गई ना मेरी बात? सही कह रहा था ना मैं? अरे नहीं, ये मेरे साथ क्यों होता है? इस बार मैं ही जीतूंगा। खुद पर इतना भरोसा है क्या? देखो वो क्या है? बाल बाल बची, शुक्रिया बैटफ्लाई। बाय। हेलो नूरा, क्या मदद कर सकता हूँ? विकी और एक बहुत बड़ा सबूलस कंपटीशन पर हमला कर रहे हैं। बड़ा सबूलस? किसी को लगी तो नहीं ना? बैटफ्लाई सबको बचा रही है, लेकिन उसे मदद चाहिए होगी। ठीक है, समझ गया। हाय जॉनी। टाइगर्स, तुम्हें बैटफ्लाई की मदद करनी होगी। विकी ने एक बड़े सिबुलेंस के साथ सब पर हमला किया है। चिंता मत करो, मैं बस पहुंच रहा हूँ। बैटफ्लाई, क्या चल रहा है? और विकी कहाँ है? इधर से आओ, जल्दी। ये आइडिया मेरा आज तक का सबसे बेस्ट आइडिया है। वहीं रुक जाओ विकी। ठीक है, मैं नहीं हिलती, लेकिन मेरा खली बली दोस्त वो तो हिलेगा। हाँ। खुद को बचाओ। हैं? बहुत बढ़िया काम। तुम ठीक तो हो ना? अरे नहीं, यहाँ पे क्या हुआ है? विक्की ने तुम्हारा एक बहरूपिया बनाया है, उसी ने ये सब किया है। ये बात है, मैं देखता हूँ उसे। शुक्रिया बुलेंस, अब अच्छा महसूस कर रहा हूँ मैं। अच्छी बात है, क्योंकि अभी हमें उन दो विलेंस को भी रोकना है।
आ जाओ, चलो बैटरी बाहर निकालो, ये मेरे बाद में काम आएगी। हमें अभी के अभी कुछ करना होगा। लेकिन अगर तुम उसके सामने फिर जाओगे तो तुम्हारे फिर चोट लगेगी। उसको रोकने का एक आइडिया है मेरे पास। उसके लिए तुम्हारी मदद चाहिए बैटफ्लाई। हाँ क्यों नहीं। टाइगर्स, तुम्हें वुलेंस और विकी का यहाँ से ध्यान भटकाना होगा। तुम ये कर पाओगे ना? हाँ कर लूंगा, लेकिन मुझे जॉनी से थोड़ी मदद चाहिए। बढ़िया। हाय टाइगर्स, सब ठीक है? जॉनी, विकी और बड़े बुलेंस को रोकने के लिए तुम्हें मेरी स्पीड थोड़ी और बढ़ानी होगी। समझो हो गया दोस्त। एक्टिवेटिंग पावर अप। शाबाश बिग पैंडा। हे, देखो जरा कौन आया है। खत्म कर दो बिल्ले को अभी। तुम कभी कामयाब नहीं हो पाओगी विकी। सब कुछ मुझे ही करना होगा। रुक जाओ विकी। कोई आखिरी ख्वाहिश? सच तो ये है। हाँ, लेकिन मुझे सोचने का भी तो थोड़ा समय मिलना चाहिए। मैंने सही कहा ना? तुम्हारा टाइम खत्म हुआ। ओके, तो मैं तुमसे बस यही कहूंगा, आ जाओ। ये कमाल कर दिया दोस्तों। हटो। कर क्या रही हो तुम मेरे साथ? तो चले जेल में मजे करना। मैं तुम लोगों को छोड़ूंगी नहीं एनिमा फूल्स। हाँ, धमाका। और अब चलो, आज बहुत कुछ चुराना है हमें। हाय नोरा। हाय जॉनी, तुम्हें बताना था कि डायनासोर जेल से भाग गया है और मुझे शक है कि विकी ने उसकी मदद की है। ठीक है, मैं छानबीन के लिए टाइगर्स को भेजता हूँ। हाय जॉनी, अब एनिमा टाउन में क्या हुआ है भाई? हाय टाइगर्स, डायनासोर जेल से भाग गया है। क्या तुम जाकर देखोगे कि हुआ क्या है? हाँ क्यों नहीं, तुम फिक्र मत करो दोस्त। हाँ, हमारे पास आइसक्रीम है। इतनी जल्दी क्या है विकी? तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैं नहीं तो कौन बे? मैं यहाँ उस डायनासोर को रोकने आया हूँ जिसको तुमने जेल से भगाया है, और तुम्हें भी सजा देनी है आइसक्रीम चुराने के लिए। कैसे करोगे तुम अकेले इतने काम, जब तुम्हारे सामने हम दो खड़े हैं? टी-रेक्स ट्रक, पकड़ो उसे।
फिर। वाह, इसकी तो मुझे उम्मीद ही नहीं थी। आहा। बहुत मजा आने वाला है। एक तो गया। तुमसे मिलके अच्छा लगा मेरी जान, लेकिन क्या करें, अब बिछड़ने का टाइम है। माफ करना टीरेक्स ट्रक, मैं यूं गया और यूं वापस आया। आहा। हार मान लो विकी, तुम्हें इस बार पक्का सबक लेना होगा। तुम डायनासोर को रख लो और मुझे इस बार जाने दो। कभी नहीं। जैसी तुम्हारी मर्जी, ये लो। कम ऑन, अभी नहीं। बाद में मिलते हैं बिल्लू बिल्ले। मैं तो चली स्वादिष्ट आइसक्रीम खाने के लिए। अगर मैंने अभी कुछ नहीं किया तो वो बच के निकल जाएगी। हाँ हाय टाइगर, सब ठीक है ना? जॉनी, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। विकी ने कैटी की सारी आइसक्रीम चुरा ली, लेकिन मैं कीचड़ में फंस गया हूँ। मेरी मदद करो मेरे दोस्त। समझ गया। थोड़ा पावर अप कर दूं क्या? आहा। एक सेकंड रुको। क्या बात है। ये फिर आ गया। या किसी भी तरह से मुझे खुद को बचाना होगा। अरे नहीं, हटो यहाँ से। तुम हमारी गिरफ्त में हो विकी। तुम रास्ते से हट नहीं सकते थे, है ना? ये किसी काम का नहीं। चोरी करना गलत बात है विकी। शायद अब तुम सीख जाओगी। कम ऑन ड्राइवर ट्रक्स, काम खत्म होने वाला है। दो लोगों के हिसाब से ये काम तो बहुत ज्यादा है। हमें किसी और को भी रखना चाहिए। हाँ? वो क्या था? क्रोकोडाइल, ये तुम क्या कर रहे हो? खुद को बचाओ। हमें मदद चाहिए, जल्दी। जॉनी बोल रहा हूँ, क्या मदद कर सकता हूँ? जॉनी, मैं बॉब। क्रोकोडाइल यहाँ सब बर्बाद कर रहा है। रेस्क्यू टीम को भेजो जल्दी। बहुत ही अजीब बात है। ओके बॉब, मैं कुछ करता हूँ। हाय जॉनी। हाय जॉनी। क्रोकोडाइल, बॉब कह रहा है कि तुम कंस्ट्रक्शन साइट पर तोड़फोड़ मचा रहे हो। मैं कैसे हो सकता हूँ? मैं तो सारा टाइम इधर ही था। ठीक है, लेकिन तुम्हें अपने साथ बिल्डोजर को लेकर जाना होगा। कुछ तो गड़बड़ जरूर है। ओके।
मुझ पे छोड़ दो जॉनी, मैं इस पर नजर रखूंगा। अरे नहीं, फिर से नहीं। ये हम है बॉस, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। हाँ सही कहा। फिर तुमने बड़ी बिल्डिंग क्यों तोड़ी, बताओ मुझे। मदद। क्या ये राइनोट्रैक्स है? हाँ, लेकिन वो है किधर? हाँ? देखो वो आवाज उधर से आ रही है। हैं? ओह, मैं देखता हूँ। अब तुम एकदम ठीक हो राइनो। थैंक्स बिल्डोजर, लेकिन तुम्हें उस क्रोकोडाइल को रोकना होगा, वो आउट ऑफ कंट्रोल है। क्या? मैं कह तो रहा हूँ दोस्तों, ये मैंने नहीं किया। यहाँ 2 क्रोकोडाइल्स हैं। मुझे पता था। चलो मेरे बहरूपिये को रोकते हैं बिल्डोजर। ट्रैक को संभल के। वो चला गया। मैं तुम्हें ही ढूंढ रही थी। हाय खेड़ी। मेरा उल्लू मत बनाओ और ये कचरा साफ करने में मेरी मदद करो। ये मैं नहीं था, ये मेरा बहरूपिया शैतान था। क्या तुम्हें मैं इतनी बेवकूफ लगती हूँ? चलो काम पर लगो। ये बस आखिरी था केटी। ठीक है, लेकिन दोबारा ऐसा करने की हिम्मत मत करना। अब तो तुम्हें मुझ पर यकीन होगा ना? हाँ, हम उसे पकड़ने वाले हैं, लेकिन ठीक से प्लान करना होगा। वो फिर से तोड़फोड़ मचाएगा। फिक्र मत करो ट्रैको, एक आइडिया है मेरे पास। बिल्डोजर, मिशन कैसा जा रहा है? जॉनी, हमें पता चला है कि क्रोकोडाइल का एक शैतान बहरूपिया है, लेकिन उसे रोकने के लिए मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। ओके दोस्त, पावर अप बस पहुंच रहा है। क्रोकोडाइल, मेरे पीछे आओ। ठीक है। ये हम पर दोबारा काम नहीं करेगा दोस्त। अच्छा आइडिया है बिल्डोजर। अब तुम्हारी बारी है मेरे दोस्त। बाय बाय बहरूपिये। आउच, बहुत दर्द हुआ होगा। अब क्या करना है इसका दोस्त? मुझे पता है। थैंक्स दोस्तों, तुमने तो बहुत ही बढ़िया हेल्पर ला के दिया मुझे।